वाले दोस्तों, क्या हाल चाल है? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो अभी सुबह के 7 बज चुके हैं। तो मेरा डेली की रूटीन की तरह मैं अभी उठ गया हूँ। तो अभी जैसे मुर्गी हैं ऐसी, तो इनसे शुरुआत करते हैं। इनको दाना डालना, फिर इसके बाद बाकी में डालेंगे। तो इनको बारियाँ देते हैं, बारी आ गए हम। तो यहाँ पे हम दाना डाल देते हैं। दाना डाल के अब पिंड भी जाएंगे आज। थोड़ा सा देखते हैं क्या काम है आज। पिंड का गाड़ी स्टार्ट कर दी है मैंने। ये टाटा की पार्किंग, जैसे मैंने आपको रात को बताया, इसकी मैंने टाटा वालों की पार्किंग ली हुई है। और ये बाकी रात के कमरे वगैरह लगे हैं इधर से। और आपको हम अपना गैरी दिखाई देते हैं। गैरी कहाँ पे अभी बांधा मैंने सुबह सुबह, क्योंकि ये जैसे वो पीछे बांध रहा था ना, तो पीछे भी गर्मियों के दिन है। तो यहाँ पे ये फैन वगैरह लगाया हुआ है, तो यहाँ पे बांधा है इसको। कल जाएंगे डॉक्टर के पास इसका लास्ट चेकअप के लिए, फिर वो ठीक हो जाएगा। फिशिश का टैंक भी है, देखो सारा गंदा हो गया, इसको भी क्लीन करवाते हैं। कल लड़के को बुलाते हैं वहाँ से। वो जैसे हमारा एसपी इसका नाम एसपी रखा हुआ। गाड़ी स्टार्ट कर दिया, बस थोड़ा सा ये काम वगैरह करके जानवर वगैरह देख कर फिर हम चलते हैं पिंड को। आर्यन अभी सुबह चल गया था अपने घर, और फिर जाते हैं। ये दो चिक्स हैं छोटे, और ये एक बड़ी मुर्गी है जिसने एग दिए हैं। एग के ऊपर बैठी हुई है। ये मेरी स्कॉर्पियो है Z6, वो इंडावर और वो इनोवा। ये जिम का सामान है। पहले मैं जिम भी करता हूँ यहाँ पे, फिर उसके बाद ये छोड़ ही दी एक हिसाब की, मतलब ऐसे अब यहाँ पे नहीं करता, मैं कभी बाहर जाता हूँ। और ये डक्स वगैरह यहाँ पे हैं। ये इनो है यहाँ पे। तो ये देखो जैसे यहाँ पे गंद वगैरह पड़ा हुआ है, ये थोड़े दिन बाद क्लीन वगैरह कराएंगे रेगुलर की तरह। वो देखो जैसे कि वो ब्लैक वाली। हेलो, देखो ये कैसे चोरी चोरी जा रही है उसे। इसको मैंने रखा, और ये पिछली बारी मेरे 4-5 चूचे के बच्चे खा गए। फिर ये टर्की वगैरह से नॉर्मल वो घोड़ा चला आ आ आ आ आ आ चला जोरे चला आ आ आ आ चला मेरे को। और ये बाकी भैंसें वगैरह हैं, थोड़ी सी गायें। ये तो बस ऐसे ही रखा हुआ है। ये कोई नुकरा वगैरह ऐसा कुछ कह नहीं सकती, ऐसे नॉर्मल है। थोड़ा सा कमज़ोर हुआ अभी इसको, क्योंकि ध्यान रख रहा मैं। बस यही है, रेंडर वगैरह लगी हुई है। तो दोस्त अब चलते हैं। अब हम टाइम हो गया, अब चलते हैं। अब आर्यन को पहले उसके घर से लेते हैं। वो सुबह चल गया था, उसने मंदिर जाना होता है, तब उसको वहाँ पे जाके मिलते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, मेरे साथ जुड़े रहें। बस आप सपोर्ट करें, और मैं आपको डेली अपनी रूटीन व्लॉग की तरह आपको डेली दिखाता रहूँगा। मिलते हैं दोस्तों अब आपका आर्यन घर जाते हुए। चलो चलें। और रैबिट भी वहाँ पे आ गया हुआ। ऐसे ही यहाँ पे सारे रैबिट खुले हैं, इनको बांधा नहीं है, मतलब कि पिंजरे में नहीं मैंने इनको किया हुआ। अब इसमें यही डर होता है कि रातों को कुत्ते वगैरह ना है, पर यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड वगैरह बैठे होते हैं यहाँ पे। ऐसा कुछ है नहीं, चक्कर थोड़ा बहुत है। चलो दोस्तों अब चलते हैं, मिलते हैं अब आपको फिर। दोस्तों अब यहाँ से थोड़ा सामान वगैरह लिया ना था, तो ये सामान वगैरह लिया अब यहाँ से। तो अब यहाँ से अब हम चलते हैं। अब पहले आर्यन के घर चलते हैं, आर्यन को लेकर यहाँ से। आर्यन को लेने के बाद फिर हम चलते हैं गाँव की ओर। देखो शायद से अगर लग जाए, अगर तो होना तो फिर बड़ी। अब देखो क्या होता है, क्या नहीं होता। आज दोस्तों आर्यन घर पहुंचने ही वाले हैं, मतलब कि पहुंच ही गए एक हिसाब से। तो अब उसको जल्दी से बुलाते हैं, क्योंकि लेट हो चुके हैं। घर से फ़ोन आने शुरू हो गए कि अभी तक आया नहीं। ये आर्यन आ चुका है, आ गया। तब चलते हैं दोस्तों वापस। दोस्तों अभी आर्यन आ चुका है,
ये सुबह चल जाता है, जैसे आपको मैंने बताया था पहले भी। तो अब हम चल रहे हैं अब गांव की, और अब आपको गांव में जाकर ही मिलते हैं दोस्तों। अब यहाँ से हम जाने लगे हैं, पहले ही और जाते हैं तो वहाँ पे जाकर मोटर वगैरह चलाते हैं हम। मोटर चलाकर फिर हम देखते हैं आज का क्या प्लान है। आज शायद से नहीं लगे चोना क्योंकि टाइम हो गया, तो अब चलते हैं तो फिर जाकर आपको मिलते हैं। दोस्त हम यहाँ पर आ गए हैं, यहाँ पे लेबर वगैरह लगी हुई है। ये सारे यहाँ से करके फिर यहाँ से चलते हैं। अभी पहले हम थोड़ा सा तेल है, इंजन वगैरह स्टार्ट कर लेते हैं। अभी खत्ते वगैरह जितने भी हैं सारे भी भरने हैं पानी से, फिर ही ऐसे लगेगा चोना। दोस्तों अभी जा रहे हैं हम दोनों इंजन स्टार्ट करने। अभी जैसे ही अभी एक यहाँ से मोटर चला देंगे, एक और मोटर चला देंगे, एक यहाँ से एक ट्रैक्टर आएगा, अभी इसको यहाँ पर लगा के साइड पे। तो अभी पहले तो हम मोटरें चलाएंगे सारी हैं, जैसे कि मोटर है ये वाली और वो जो हम चलाने जा रहे हैं। यार काम हो गया खराब गाइस, पैर धंस के अंदर सारा एक्सीडेंट हो गया गाइस। अब हम नंगे पैर आ गए हैं, चप्पलें हमें वहाँ पे खोलनी पड़ेगी। टोपी मार हैंडर मार यार, पानी पूरा कर लेगा। हाँ चल मार हैंडर। बत्ती तो आई थी या मोटर नहीं चलाई? वो चलाने लगे बाबा, ये करना है कि ना इधर पानी घट है। चल मार जोर ना, चल चढ़ जा, नहीं चढ़िया जे पानी पा लिया। तो पानी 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 का थोड़ा कसूर है। तो पानी पाया नहीं, पानी पानी है। ओ यार दोस्तों इंजन अभी चला नहीं था यार, वो हवा ले गया। तो अभी ये सारा टूल वगैरह लेकर अभी वहाँ पे जाते हैं इंजन के पास। सब ने अपना अपना जोर लगा लिया है, किसी से पर स्टार्ट नहीं हुआ। नहीं यार क्या चक्कर है उसका, अगर ज़्यादा टाइम अगर स्टार्ट करो तो फिर ऐसे ही होता दोस्तों। पर ये चला दिया हमने, तो हम ये सोचेंगे अब 3 में चला लें, जल्दी जल्दी भर गया, जल्दी काम करना मुझे। मिलता हूँ दोस्तों अभी उधर जाकर देखते हैं क्या आगे का प्लान है, क्या होता है क्या नहीं। ऑल डन दोस्तों, चला दिया हमने इसको, पानी भरना अपना। ये दूसरी साइड में भर रहा पानी और ये तो दोस्तों इंजन कहते हैं, ये चलता है डीजल से। हम कर रहे थे ये हुक लेने ट्रैक्टर की, इसको हम यहाँ पर रखते हैं अब अपनी स्कूटी के आगे। अब हम यहाँ से चलते हैं, खाद लेने जाना है दोस्तों। ये ट्राली के साथ लगाएंगे, हुक लगा के फिर ट्राली लगाएंगे ट्रैक्टर के साथ, फिर हम खाद लेने जाएंगे, जैसे कि पेस्टिसाइड इसको कह लो, जो हम खेत में डालेंगे। तो मिलते हैं अब आपको वहाँ पे जाके। खाद लेने आए थे, वो सारी बोरी हैं फटी। दोस्तों अब हम फिर से अभी लेबर का खाना वगैरह लेकर, तो अभी हम जा रहे हैं वहाँ पे फार्म की तरफ। बहुत गर्मी है दोस्तों यहाँ पे, तो
आर्यन पीछे बैठा हुआ, अपना आर्यन भाई पीछे है, तो गाड़ी लग सकती है शायद से, निकालते हैं। लगी गया वहाँ पे मिरर के साथ। देखो चलो हाय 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 पहुंच गए दोस्तों। आप सोचेंगे कि यार आज बोल क्यों नहीं रहा दोस्तों, इसके थोड़े से ना दर्द हो रही है पेट में, कहता सुबह की। बता क्यों नहीं बोल रहा हो? ओ कल की तरह फिर से आज फिर काम खराब है थोड़ा दोस्तों। पहले तो हम करते हैं एसी बंद, चलो फिर चलें, आराम आराम से निकालते हैं। कल से तो कम ही है, आराम से निकालते हैं। निकल गई हमारी गाड़ी। यहाँ पर पहुँच कर अब सारी लेबर को खाना वगैरह देते हैं और बाकी काम मिलते हैं आपको बाद में थोड़ी देर में। ये खाद वगैरह भी आ गई है यहाँ पे। चलो दोस्तों लिया भाई खाना। दोस्तों जैसे यहाँ पे अभी सब्जी वगैरह लगी हैं, ये देखो सारी अभी यहाँ से देखते हैं, तोड़ते हैं, फिर घर को लेके चलते हैं। क्योंकि अभी हम जा रहे हैं अभी ट्रैक्टर में तेल भरवाने, और ट्रैक्टर की थोड़ी सी हुक्कें वगैरह से कि आप समझ लो तो लानी है हमने। ट्रैक्टर के पे तेल भरवाने जा रहे हैं, ट्रैक्टर पहुँच गया पंप में। अभी हम फिर से एक बार फिर से अब तेल लेने जा रहे हैं। इंजन के अंदर तेल ख़त्म हो गया था, अब हम फिर से इंजन के लिए तेल लेने जा रहे हैं कि इंजन क्योंकि बंद होने के आ गया हुआ कि बस बंद हो जाएगा। तब हम तो दोस्तों अब ये यहाँ से शुरू हो गया है। अब ये सारी यहाँ से पहली बार कर, इसको यहाँ पे पंजाबी में कद्दू कहते हैं। तो अब यहाँ से कद्दू करके फिर शायद से अगर जहाँ शाम को जहाँ कल सुबह वो चूना लगाने वाला आ जाएंगे तो वो चूना लगाना शुरू कर देंगे। आपको दिख रहे होंगे ये टिटीली के अंडे, और वो रही सामने बैठी है, ये दिख रही होगी आपको, ये इसके अंडे हैं। तो ये साइड पे सारा हम करवा रहे हैं, बस ये यहाँ पे तीन जगह छोड़ के ये बच जाए, तो थोड़ी देर बाद आगे यहाँ पे बैठ जाएंगे। सो गाइस अभी हम आ गए हैं स्विमिंग पूल में। तो बड़े भाई भी हमारे साथ आ गए। ये देखो भाई की डाइव, ये देखते हैं हम वापस आ गए हैं यहाँ पर। और ये खाद यूरिया वगैरह इसमें रला रहे हैं, यूरिया होगी, सुपर होगी। दोस्तों चाय ले ली है हमने और अभी हम चले हैं अपनी तरफ। समोसे वगैरह ले लिए हमने। अब ये देखो समोसे चाय वगैरह ले कर अब चले हम मोटर पर, उनको देंगे लेबर वालों को। तो अभी एक खत्ता लग जाएगा हमारा और बाकी कल सुबह लगेगा शायद से, देखते हैं क्या होता है। अभी क्या भी लो
दोस्तों आप देख सकते हैं सारा कर यहाँ से फिर चोना लगना शुरू हो जाएगा यहाँ से। दोस्तों ये देख सकते हैं ऐसे लगता है अभी ये यहाँ थोड़ी सी जगह में लगा है तो ये भान तक ये पूरा बच जाएगा। फिर ऐसे ऐसे सारे ऊपर तक सब में लगेगा। और जैसे यहाँ पे नीचे भी है उस पर भी लगेगा। और ध्यान से जैसे ये लग रहा है ध्यान से देखते दोस्तों। दोस्तों फार्म वगैरह लॉक करके हम जा रहे हैं अब यहाँ से। तो अगर जाकर तैयार वगैरह आएंगे अभी बस ऐसे ही। तो दोस्तों अब हम तैयार हो चुके हैं। तो भाई मिल रहा है मेरा भाई है तो ये काम से आया तो ये अभी घर जाएगा और मैं अपने काम पर। चल ठीक है चलो दोस्तों चलते हैं यहाँ से। गाड़ी ऐसे लगाएंगे। दोस्तों अभी आइसक्रीम खाने का मन कर रहा था तो चलो आइसक्रीम खाने चलते हैं। अब हम मैं और आनंद भाई अब आइसक्रीम खाने चलते हैं अब रात को। क्रेविंग्स जिसको आप समझ सकते हो कि क्रेविंग क्या होती हैं तो वही होती है बस हमें रात को आइसक्रीम की। पर कल शायद से मैं ब्रिक वगैरह जैसे कुछ कोन वगैरह की वही पूरा मंगा लूँगा जब मन करे खा ली। सो दोस्तों आइसक्रीम मैं लेकर आ चुका हूँ तो अब हम इसको एंजॉय करते हैं और अब मैं आपको कल सुबह मिलूँगा एक नए व्लॉग के साथ। सो बाय बाय गाइस। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर और कमेंट करना और बेल आइकन ज़रूर दबा देना जिससे मेरे नए से नए व्लॉग आपको जल्दी मिल पाएँ। बाय गाइस, लव यू ऑल, थैंक यू।